हर हर महादेव, जय शंकर महाराज। नए माइक की शुरुआत करते हैं अपने महादेव के साथ। बाकी सब जाए भाड़ में, महादेव अपनाए, महादेव के साथ करते हैं। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आवारा मुसाफिर। तो गाइस आज एक नई वीडियो लेके आए हैं, एक नई अनबॉक्सिंग के साथ, और आपको बताएंगे कि क्या प्रोडक्ट मंगवाया है। अभी हाल ही में मैंने एक प्रोडक्ट मंगवाया था अमेजोन से और डिस्काउंट में चल रहा था, तो मैंने फटाक से एकदम ऑर्डर कर दिया था। तो वो प्रोडक्ट मेरे को डिलीवर हो चुका है, रिसीव कर लिया है मैंने। तो अब उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। ये रहा अपना ओ माय गॉड, 8 बजे का अलार्म बज गया। तो ये है अपना पैकेट, ये मेरे को डिलीवर हो चुका है। अमेजोन से ऑर्डर किया था और इसका एक्चुअली जो प्राइस था आई थिंक 3050। तो उस टाइम पे ये ऑफर में था, तो मैंने ये परचेज कर लिया। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी, टाइम ना वेस्ट करते हुए, और उसके बाद आपको बताएंगे वीडियो के अंदर कि क्या क्या इसके अंदर आया है और क्यों मंगवाया गया है। तो बताएंगे आपको। और ये क्यों मंगवाया है मैंने, एक्चुअली एक यूट्यूबर के लिए, एक गेमिंग चैनल के लिए, एक ब्रॉडकास्टिंग के लिए एक माइक की ज़रूरत होती है जो हमारी एक्स्ट्रा नॉइस को कम कर दे और हमारी वोकल को थोड़ा अच्छा रिप्रेजेंट करे, जो आगे सुनने वाले को अच्छी लगे। तो चलिए अब इस पैकेट की अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या आया है। पीछे से नॉइज आएगी, दिक्कत होगी, बट कॉम्प्रोमाइज कर लीजिएगा। तो ये है फर्स्ट बिल। सो गाइज ये आ चुका है अपना 15 का माइक। इसकी जो कॉस्टिंग है 3050 है, अमेजोन से परचेज किया। तो 2 दिन में डिलीवर हो चुका है और मैंने इसका यूट्यूब पे रिव्यू चेक किया, अच्छा माइक था। अब इसका टेस्ट करेंगे, वोकल कैसा है इसका, कैसा नहीं। जो अभी रिकॉर्डिंग हो रही है वो है मोबाइल फोन के थ्रू। अब देखेंगे। की जो अटैच होगी अपने लैपटॉप में या मोबाइल फ़ोन में, किसी के साथ भी अटैच करना है। और ये एक पॉपअप फिल्टर है।
तो आपको जो मेरी वॉइस आ रही है वो आ रही है इस माइक के थ्रू। 15T6693050 प्राइस रेंज है इसकी अमेज़ॉन पे। तो आप जाइए परचेज़ करिए, चाहिए जल्दी जल्दी जाइए। वॉल्यूम ये हो गई अपनी 20%। तो 20% वॉल्यूम हो गई है। आपको पता चल रहा होगा कि कैसी वॉइस आ रही है, एक्स्ट्रा नॉइज़ आ रही है कि नहीं आ रही। तो अब इसको धीरे धीरे करते हैं हम 50% पे। तो ये हो चुकी है अपनी 50% वॉल्यूम। और मैं इसके बैक साइड से अगर बोलूँगा यहाँ से तो थोड़ी वॉइस कम आएगी, बट यहाँ से जो फ्रंट से ही करना पड़ेगा क्योंकि जो इसका फेस दिया है फ्रंट पे दिया है। और अभी मैंने इस पर पॉपअप अपना वो फ़िल्टर लगाया नहीं है, तो उसको भी माउंट कर लेते, देन उसके बाद आपको दिखाते हैं कि वॉइस के अंदर क्या चेंजेस है। तो अभी वॉल्यूम है 50%, मैंने पॉपअप फ़िल्टर लगा लिया है। तो अभी जो वॉइस आ रही है आपको इस शील्ड को लगाने के बाद आ रही है। तो वॉइस अगर ज़्यादा आ रही है तो वो आपको पता चल जाएगा। अब इसको कर लेते हैं हम 100%। और पीछे से साउंड सुनेंगे कि कितनी तेज़ आ रही है। अभी मैं फैन ऑन करता हूँ, देखते हैं एक्स्ट्रा नॉइज़ कितनी आ रही है और आउटसाइड की कितनी ज़्यादा वॉइस आ रही है, एक्स्ट्रा नॉइज़। तो अभी मैंने फैन ऑन कर दिया है। फैन चल रहा है अभी। तो अब मैं धीरे धीरे इसकी वॉल्यूम कम करता हूँ और 50% करता हूँ। तो अभी मैंने इसकी वॉल्यूम कर ली है 50%, फ़ैन भी ऑन है। तो एक्स्ट्रा नॉइज़ का पता चल जाएगा, इससे आइडिया मिल जाएगा आपको कि मेरी वोकल कैसे आ रही है। एक्चुअली मैंने इसको अभी अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट किया नहीं है, तो जो वॉइस आ रही है आपको मोबाइल के थ्रू आ रही है। और इसके अंदर मेंशन किया था कि ये मोबाइल से कनेक्ट नहीं हो सकता माइक, बट मैंने एक USB एडेप्टर के थ्रू इसको कनेक्ट कर रखा है अपने सैमसंग मोबाइल के साथ। तो जो रिकॉर्डिंग हो रही है मेरा A52s से हो रही है। तो यही है एक्चुअली ये माइक। अभी इसको आगे यूज़ करके देखेंगे, अभी इसकी नॉलेज है नहीं मेरे को। ओडासिटी में जाके कैसे अपने वॉइस को थोड़ा और सुधारना है, इम्प्रेसिव करना है, तो वो उसके अंदर सीखेंगे। तो अभी जो है वो यही है। अभी इतना टाइम नहीं है मेरे पास कि मैं अभी इसको प्रॉपर वे में सीखूं। आने के बाद राइड से तब इसका यूज़ करेंगे अच्छे से और इसको लाएंगे अपने रोज़ाना के रूटीन में और आपसे मिलेंगे फिर रोज़ाना व्लॉग में। सो गाइज़, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और साइड में दिए गए बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर देना। तो ये माइक आ चुका है। माइक की क्वालिटी एकदम प्रीमियम है, ये भी नहीं बोल सकते मच बेटर है, बट दिस प्राइस रेंज में बहुत बढ़िया क्वालिटी है। अगर आप बिगनर्स हैं मेरी तरह तो आप जाके ये परचेज़ कर सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि ये माइक सीरियसली बहुत अच्छा है, इसका वोकल भी बहुत अच्छा है और कुछ जो वर्ड्स होते हैं हमारे जो कैच करने चाहिए प्रॉपर क्लियरली वो हो जाते हैं, जैसे सा, शा, हा, तो ये सब कुछ क्लियर हो जाते हैं। तो आप अगर सोच रहे हैं कोई माइक लेने का तो आप जाके ले सकते हैं। मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना लिंक दे दूँगा इस माइक का, तो वहाँ से जाइए परचेज़ करिए और मज़े लीजिए। आपको अगर ब्रॉडकास्टिंग करनी है, गेमिंग चैनल बनाना है या जो भी करना है तो आप इसके थ्रू कर सकते हैं। तो चलिए आपसे मिलेंगे अनदर वीडियो में, अनदर अनबॉक्सिंग के साथ या कोई राइडिंग वीडियो में, वो अभी डिपेंड करता है कि क्या होगा। तो चलिए गाइस, बाय बाय, टेक केयर।